अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो आज मैं दिखाने वाली हूँ हमारे रूफ़ टॉप के ब्यूटीफुल फ्लावर्स जो बहुत अच्छे से ब्लूम कर रहे हैं। ये देखिए हमारा रेड रोज़ फ्लावर कितना ब्यूटीफुल लग रहा है माशाल्लाह। और ये देखिए आप, ये भी हमारा रेड रोज़ फ्लावर है। इस मौसम में जो हमारे रोज़ेज़ हैं और बाकी के फ्लावर्स हैं बहुत अच्छे से ब्लूम करते हैं। ये देखिए, और ये देखिए हमारा प्यारा सा रोज़ के पेटल्स कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। जब हम इसको जूम इन करते हैं तो ये फ्लावर और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है।